तो गाइस देखिए आज मेरे पास कितनी सारी पतंगें पतंग उड़ाने आई हूँ। ओ यार लेकिन देखिए कितनी सारी चील उड़ रही हैं आज तो हमारी छत पे। ये देखिए यार, ये देखिए कितने सारे पक्षी उड़ रहे हैं, कहीं इनके लग ना जाए यार मैं पतंग उड़ाऊंगी तो। ये देखिए कितनी क्यूट लग रही है चील। ओ भाई ये तो बहुत बढ़िया तरीक़ा से उड़ रही हैं। मैं नहीं उड़ाती पतंग, चलो तो मैं रख देती हूँ उन पतंगों को। ओ यार मेरी पतंग आ गई, मैं तो बहुत सारी पतंग लेके आई थी, ये तो थोड़ी ही पतंग है। तो यार पड़ोसी की छत पे देखती हूँ कोई चोर तो नहीं आ गया। ओ यार वो गया चोर, यार चोर रुक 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 रुक। ओ यार ये चोर तो गया, पता नहीं कहाँ गया। अरे यार ये तो दिख भी नहीं रही, गायब हो गया यार, मेरी पतंगों को लेके गायब हो गया, चोर गायब हो गया। अबे यार तो गाइस अब वीडियो को लाइक करना, मेरी पतंग गायब हो गई। बाय बाय।